सर्दियों का मौसम है, बेबीज को फीवर है, कोल्ड या कफ है और खाना अवॉइड करते हैं, तो ऐसे में क्या दें? आज हम बनाएंगे ऐसी ही सिचुएशन के लिए चावल का पेंच। इसे काफी प्लेसेस पे मांद या फिर कांजी भी कहा जाता है। करना कुछ नहीं है, बस 2-3 स्पून चावल के धो के कुकर में 1 गिलास पानी के साथ डाल देना है। फिर थोड़ा सा नमक, चुटकी भर जीरा और एक लहसुन की कली को क्रश कर लेना है। 6-7 सीटियां लगने दें और चावल का पेंच रेडी है। इसका टेस्ट बड़ा ही कैची होता है और बेबीज 1 कटोरी से ज्यादा भी मांग सकते हैं।